दोस्तों नमस्कार। हमारे चैनल में आपका स्वागत है स्नेक कैचर इंडिया। अगर दोस्तों हमारा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें, जो कि आने वाले वीडियो की नई जानकारी आपको प्राप्त हो सके। दोस्तों आज हम जो सर्दियों में खांसी हो जाती है हमारी माताओं को, बहनों को, भाइयों को, उसके बारे में कुछ घरेलू उपचार बताएंगे। दोस्तों ये एप्पल है, सेहत बनाने के काम भी आता है और दवाइयों के काम भी आता है। ये दोस्तों लौंग है, लौंग ये हमारे पूजा पाठ के काम भी आती है और मसाले के काम भी आती है। और दोस्तों आयुर्वेदिक में भी जो दवाइयाँ हम बनाते हैं उसमें भी इसका बहुत महत्वपूर्ण काम आती हैं। दोस्तों आपने क्या करना है, एक एप्पल लेना है, एप्पल के अंदर उल्टा करके ये लौंग चुबा देनी है। इस तरह से चुबानी है, इस तरह से एप्पल के अंदर चुबा देनी है और पूरी रात इसको ऐसे ही रखे रहने देना है आपने। सुबह होते ही आप सारी लौंगे बाहर निकाल लें, इस तरह बाहर निकाल लें। और बाहर निकालने के बाद दोस्तों हमारी दवाई तैयार है। 20 रुपए की दवाई में पूरे परिवार की खांसी खत्म हो जाएगी। दोस्तों इसका सेवन कैसे करना है, जो हमारे भाइयों को खांसी है, माता बहनों को खांसी है, दोस्तों खाना खाने के बाद, खाना खाने के आधे घंटे बाद आपने 2 से 1 लौंग मुंह में डालनी है। उसको चबाना नहीं है। जब वो पूरी तरह से मुंह के अंदर फूल जाती है उसके बाद चाप के पेट के अंदर ले जाएं। ऐसा 5 दिन करने से आपकी सर्दी वाली खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और दोस्तों अगर 5 साल से ऊपर बच्चा है उसको आधी लौंग आप दे सकते हैं, अगर ऐसे तोड़ के दे सकते हैं 4 से 5 दिन, तो उनकी भी खांसी ख़त्म हो जाएगी। 5 साल से नीचे बच्चे को आपने ये दवाई नहीं देनी है। ऐसे तो दोस्तों ये लहसुन है, लहसुन को तवे पे भून के इसकी 2 से 3 कलियां तवे पे भून के सुबह शाम खाने से इससे भी सर्दी वाली खांसी ख़त्म हो जाती है। तवे पे भून लें और 4-5 दिन खाने से सर्दी वाली खांसी ख़त्म हो जाती है। दोस्तों एक ध्यान और रखना है आपने, थोड़ा सा 6-7 दिन आपने परहेज करना है। चावल, दही, लस्सी, अचार, खट्टी चीज़ें, जो ठंडी तासीर वाली चीज़ें, उनका सेवन 4 से 5 दिन ना करें। आप यकीन करें, विश्वास करें, आपकी सर्दी वाली खांसी 4 से 5 दिन में ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे इसको सेंड करें, जो कि किसी का भला हो सके। दोस्तों आगे हमारी जड़ी बूटियों के बारे में और भी वीडियो आपको प्राप्त होंगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर कोई भी आपने जानकारी लेनी है, अगर आपकी समझ में नहीं आता है, तो दोस्तों हमें आप कॉल भी कर सकते हैं। तो इसके साथ दोस्तों विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार।